Good morning, students. How are you all after a very long time? Good morning. How many students are there? Is this enough or I shall wait for someone? Hmm? 14, 15 students are there for biology. Okay. So, 3 are supposed to come yet. But 12 is come. Chalo, I will start. So, once again, students, you want me to start with which chapter? I'll wait for a second. This is the right one. Now, which chapter is started, dear all? Chapter number 1, 2, which one is started? Can anybody tell me? 8 started. Okay. Now, I will start with chapter number 9. Okay. Control and coordination. Okay. So, what is control and what is coordination? What is control and what is coordination? Control and coordination ka meaning kya hota hai? What do you mean by the word control and coordination? Let us try and study control. You know what is control? Hana? To start, to stop, to continue, anything that is under your control. That is the control. What do you mean by the word coordination? To coordinate one another. For example, A, B, C or D. D ko pata hai A mein kya chal raha hai, B mein kya chal raha hai aur C mein kya chal raha hai. Aur D ko pata hai ki D mein kya chal raha hai. Okay? To such a coordination, such a control, humare body mein do cheez karte hain. Ek hai hormonal system. और दूसरा है एंडोक्राइन सिस्टम एंडोक्राइन सिस्टम एंड नर्वस सिस्टम. क्या है? नर्वस सिस्टम एंड एंडोक्राइन सिस्टम. नर्वस सिस्टम एंड एंडोक्राइन सिस्टम. तुम लोग ये लिख सकते हो. हाँ, ठीक है. नर्वस सिस्टम एंड एंडोक्राइन सिस्टम. व्हाट डू यू मीन नर्वस सिस्टम? क्या होता है नर्वस सिस्टम? लिख के हो गया इतना. व्हाट डू यू मीन बाय नर्वस सिस्टम? नर्वस सिस्टम इज मेड अप ऑफ नर्व्स. इसका बना हुआ ये नर्व्स का बना हुआ. व्हाट इज इट मेड अप ऑफ? नर्व्स. नाउ हमारा जो ब्रेन है, our brain connect all the different parts of the body with itself. Imagine karo ye tumhara brain hai. Okay? Aur ye tumhare organs hai, jaise K for kidney, hai na? H for heart, then I for intestine, S for stomach, L for liver,
है ना? एंड और क्या है तुम्हारा ऑर्गन्स में? हार्ट और रेस्पिरेटरी सिस्टम, लंग्स एंड ऑल दैट. ये ब्रेन जो है सारे, और यस मेनी मेनी ऑर्गन्स, राइट, सारे ऑर्गन से कनेक्टेड है ये जो ब्रेन है. इट इज कनेक्टेड टू ऑल द ऑर्गन्स. समझ में आया क्या? और सारे ऑर्गन्स में क्या एक्टिविटी हो रहा है ये ब्रेन को पता रहता है. समझ में आया? तो ये जो वायर है, वायर थ्रेड जैसे कनेक्शंस फ्रॉम ब्रेन टू द ऑर्गन इज कॉल्ड एज अ नर्व्स. ठीक है, ये सब क्या है? नर्व्स है. तो ब्रेन इज कनेक्टेड टू ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ our body, each and every part of our skin and muscles and all is because of nerves. Okay? Nervous system se connected rehta hai. Did you understand this? Yes, no? Yes. So, you can write down a brain, our brain, write down the statement. Ek notebook leke likho. Our brain is connected to different parts of our body, to all parts of our body. Our brain is connected to all the parts of our body. Our brain is connected to all the parts of our body with the help of nerves. With the help of nerves. Our brain is connected to all the parts of our body with the help of nerves. Did you write this? Our brain is connected to all the parts of our body with the help of nerves. Our brain is connected to all the parts of our body with the help of nerves. Now, what is a nerves? What is a nerves? ठीक है, ये तुम लोग कभी है ना स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कभी ऐसी जरूरत पड़ा तो. रिकॉर्डिंग तो मिल जाएगा तुमको. What are nerves? Nerves total दो टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं नर्व्स. एक होता है एफरेंट नर्व्स, एफरेंट नर्व्स. दूसरा होता है एफरेंट नर्व्स. और तीसरा होता है मिक्स्ड नर्व. ओके, तो नर्व्स जो होते हैं, ये नर्व है समझो, ये तुम्हारा नर्व है. नर्व के अंदर छोटे छोटे थ्रेड होते हैं, उसको हम बोलते हैं नर्व फाइबर्स. रेड कलर के छोटे छोटे थ्रेड, समझे तुम? क्या बोलते हैं उसको? नर्व फाइबर. क्या बोलते हैं? नर्व फाइबर. ओके, जस्ट राइट दिस पार्ट फटाफट. नर्व्स तीन टाइप के होते हैं, एफरेंट नर्व, एफरेंट नर्व एंड मिक्स्ड नर्व. Afferent nerves, efferent nerves and mixed nerve. ठीक है, नर्व किसका बना हुआ है? छोटी छोटी यूनिट्स, दिस कॉल्ड एज नर्व फाइबर्स. व्हाट इज अवर नर्व्स मेड अप ऑफ? नर्व फाइबर्स. ठीक है, जैसे मसल इज मेड अप ऑफ मसल फाइबर, नर्व इज मेड अप ऑफ नर्व फाइबर. टुक द स्क्रीनशॉट, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया या लिख लिया? Yes, sir. Okay, now we'll go ahead. I'll share a whiteboard and then usme se hum log karenge. Okay? Aaj hum log zyadatar dekhte hain kitna we can do. Always remember, whatever is taught in the class today, you are supposed to read it, learn it by today itself. Don't wait for the tomorrow. Okay? Now, I said, what is a nerve made up of? Nerve is made up of what? A small unit called as nerve. Nerve fiber. Yes, you're right. Nerve fiber. Now, what is a sensory nerve? Sensory nerve is made up of sensory nerve fiber. SNF. Sensory nerve fiber. What is a motor nerve? Motor nerve is also made up of
motor nerve fiber. Nerve fiber. Sensory nerve is also called as afferent nerve. जो थोड़े पहले हम लोगों ने अभी किया था, right? Afferent nerves. Motor nerve is also called as efferent nerves. Okay? तो लिख सकते हो तो nerve is made up of nerve fiber, sensory nerve fiber, or sensory nerve is afferent nerves. ठीक है? Sensory nerve is also called as afferent nerves, and motor nerve is also called as efferent nerve. Okay? कुछ doubt है बेटा? No sir. तो फटाफट कॉपी करो इसको, चलो फटाफट कॉपी करो, राइट डाउन efferent कंप्लीट स्पेलिंग, ओके efferent, और ये efferent का भी स्पेलिंग a डबल f e r e n t लिख लो. Done, sir. Good. Now, अभी हम लोग स्टडी करेंगे नर्व तीसरा आता है. हमने तीन पढ़ा, दो पढ़ा है, एक afferent nerve, also called as what? Sensory nerve. Sensory nerve. What is this made up of? Sensory nerve fiber या afferent nerve fiber, right? ये nerves की बात कर रहे हैं हम लोग, nerves की बात कर रहे हैं. दूसरा हमने study किया efferent nerves. Efferent nerve का दूसरा नाम है motor nerves. क्या नाम है? Motor nerve. It is made up of motor nerve fiber. और तीसरा हमने study किया था mixed nerve. N मतलब नर्व. यू रिमेम्बर मैंने बोला था ये नर्व है, इसके अंदर छोटे छोटे फाइबर्स है, उसको बोलते हैं नर्व फाइबर. अ नर्व इज मेड अप ऑफ नर्व फाइबर. तो मिक्स्ड नर्व इज मेड अप ऑफ बोथ सेंसरी एंड मोटर नर्व फाइबर. NF मतलब नर्व फाइबर, बोथ सेंसरी एंड मोटर नर्व फाइबर. डिड यू गेट दिस? समझ में आया बच्चे लोग? फटाफट कॉपी करो इसको. एफरेंट नर्व और सेंसरी नर्व इज मेड अप ऑफ सेंसरी नर्व फाइबर. इफरेंट नर्व इज मेड अप ऑफ इफरेंट नर्व फाइबर और मोटर नर्व फाइबर. एंड मिक्स्ड नर्व इज मेड अप ऑफ बोथ सेंसरी नर्व फाइबर एंड मोटर नर्व फाइबर. Just reply once you are done, huh? Okay, done. You can take screenshot, huh? If you have not done. I'm yes. going to rub it out. Yes. Now, imagine karo ki you imagine kya karna hai. You have a brain, right? You all have a brain. Yes. And it is still with you, correct? Now,
So you have a brain and our brain, and this is the body. Okay, body may, it could be any part. It could be a head, it could be a face, it could be your So your mic is muted. Hello. Yes, I think. Can you all hear me? Yes, sir. Okay. So we have a head, we have a face, we have a head, we have a face, we have a hand. Hamara haath bhi ho sakta hai. Koi bhi part of body. Hamare body ka koi bhi ek part. Now, agar kisi ne aapke chehre ko chhua ya body ko touch kiya, या फेस पे थप्पड़ मारा है ना, इमेजिन करो किसी ने थप्पड़ मारा, कौन कर सकता है? या योर हैंड, somebody has holded your hand, किसी ने तुम्हारा हाथ को पकड़ लिया, तो तुम्हारे तुमको पता चलेगा कि नहीं चलेगा? यस, पता चलेगा। ये इंफॉर्मेशन जो तुम्हारे बॉडी से तुम्हारे ब्रेन की तरफ जा रहा है, ठीक है, ब्रेन को लेके जा रहा है मैसेज ब्रेन की तरफ बॉडी से, उसको बोलते हैं सेंसरी नर्व्स, या फिर दूसरा नाम है एफ्रंट नर्व्स। अभी तुम्हारे बॉडी से ब्रेन से मैसेज आया, फॉर एग्जांपल किसी ने तुम्हारे हाथ को पकड़ के खींच लिया, तो व्हाट डज इट मीन, तुमको कोई बुला रहा है और समथिंग लाइक दैट, राइट? तो ये इंफॉर्मेशन ब्रेन से आता, ब्रेन बता रहा है तुम्हारे तुमको कि कोई तुमको छू रहा है, कोई तुमको बुला रहा है ना, somebody is calling you, somebody is pulling you, ठीक है? It is information from brain to the body is sent by efferent nerves is also called as motor nerves. समझ में आया तुम लोगों को? अभी for example किसी ने तुम्हारे हाथ को touch किया, तो तुम्हारे ब्रेन को मैसेज गया कि किसी ने टच किया है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल गया, तो वो सेंसरी नर्व लेके गया, और ब्रेन से मैसेज जब बॉडी को आता है वो मोटर नर्व से आता है कि किसी ने तुमको टच किया है, अब तुमको कैसे रिएक्ट करना है, तुमको उसको बोलना है, उससे बात करना है, उसको देखना है या ओवर रिएक्ट करना है, ये तुम्हारा ब्रेन बताता है, ठीक है? और ब्रेन टोटली किसके कंट्रोल में रहता है? तुम्हारे अपने विल के कंट्रोल में रहते हैं, इसके तुम्हारे अपने विल के, इच्छा के, जिसका विल बहुत स्ट्रॉन्ग है ना, वो सक्सेसफुल होता है। अच्छा, कौन सक्सेसफुल होता है? जो बहुत इंटेलिजेंट है? नहीं, गलत जवाब, बिल्कुल गलत जवाब। इंसान सक्सेसफुल वही होता है जो ज्यादा काम रहता है और गुड लिसनर है, अच्छा सुनता है सबका और ओवर रिएक्ट नहीं करता है, सोच समझ के रिएक्ट करता है। ओके, सोच समझ के रिएक्ट। आई होप यू अंडरस्टूड दिस, डिड यू राइट दिस? यस, जरा लिख लो इसको, कॉपी करो फटाफट। हो गया तो बोलो, हाँ, लेट मी नो इफ डन। ओके डन। ओके ओके, नाउ अभी हमने पढ़ा नर्व्स के तीन टाइप होते हैं, करेक्ट? नर्व्स के कितने टाइप होते हैं? तीन टाइप होते हैं, सेंसरी, मोटर एंड मिक्स्ड। तो मिक्स्ड नर्व में दोनों टाइप के फाइबर्स होते हैं, सेंसरी भी और मोटर भी। नाउ स्टडी ऑफ ब्रेन नर्वस सिस्टम, चलो लेट अस स्टडी व्हाट इज अ
structural and functional unit of our nervous system. The structural and functional unit of nervous system is the neurons and neuroglial cells. Do type here, neurons and neuroglial cells. Neurons come with them compared with the neuroglial cells. But neurons are the functional cells. What are neurons? These are the functional unit of brain. Brain ke functional unit with neurons. Okay? Ye neurons hote kaise hain? How does it look? मैं बता दू ठीक है फटाफट इसको लिख सकते हो तुम राइट लिख सकते न्यूरॉन्स वन सेकेंड स्टूडेंट नाउ लेट अस जस्ट ड्रॉ द डायग्राम अलोंग विथ मी और एल्स ओके ये मैं डायग्राम बना रहा हूं न्यूरॉन का ये तुमने ऐसा नहीं कि इट्स समथिंग न्यू फॉर यू तुमने पहले भी ये स्टडी किया है राइट ये जो बीच में मैंने बनाया ये न्यूक्लियस है फिर इसके बाद आएगा तुम्हारा वन सेकेंड ये इसके बाद अंदर रहेगा स्मॉल स्मॉल ग्रैन्यूल्स वन सेकेंड सी हाउ आई एम ड्रॉइंग ये जो है छोटे छोटे ब्रांचेस में डिवाइड हो जाएंगे इधर ठीक है ठीक है इसके बाद आएगा इसका कवरिंग नाउ अभी हम लेबलिंग चालू करेंगे देखो मुझे जगह कम पड़ सकता है तो तुम लोग अकॉर्डिंगली अच्छे से लिखना ये जो है इसको बोलते हैं हम डेंड्राइट्स क्या बोलते हैं डेंड्राइट्स ओके डी ई ए एन डी आर आई Yes. Dendrites na one second. Dendrites. Okay. ये तुम लोग लिख लो अच्छे से अच्छा नहीं दिख रहा वेट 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 है वेट इसको न्यूक्लियस बोलते पहले ये लिख लो दिस इज द न्यूक्लियस नाउ दिस इज द ग्रेन्यूल जो डॉट डॉट्स है ये छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स है जिसका नाम है निजल्स ग्रेन्यूल्स निजल्स ग्रेन्यूल्स ये डेंड्राइट्स है नाम ऐसा लिखता हूं मैं डेंड्राइट्स और ये पूरा का पूरा जो है ये पार्ट इसको हम बोलते हैं This full part जो येलो कलर में लिखा है is called as axon. Axon को जो कवरिंग है उसको नाम दिया है कवरिंग जो ब्लैक कलर का है माइलिन शीथ शीथ
और ये माइलिन शीथ पूरी तरह से कवर नहीं करता है, जरा गैप, ये गैप है, वो गैप का नाम है नोड ऑफ रेनवियर। रेनवियर ओके, ये जो अपर पार्ट है, जो ऊपर का पार्ट जो इतना पूरा है, ये देखो ये इतना रेड कलर में किया है, उसको हम बोलते हैं साइटोन। क्या बोलते हैं? साइटोन। और ये जो पूरा पार्ट है ये एक्सोन है। कैन सी दिस वन सेकंड, दिस पार्ट, दिस फुल पार्ट इज द साइटोन एंड दिस पार्ट इज द एक्सोन। ओके, जस्ट कॉपी दिस डायग्राम अगेन एंड लेट मी नो वंस यू आर डन, देन आई विल एक्सप्लेन यू अगेन, डोंट वरी। साइटोन एंड दिस पार्ट इज द एक्सोन। द साइटोन इज अ स्टार शेप स्ट्रक्चर, इट इज रफली अ स्टार शेप स्ट्रक्चर मेड अप ऑफ सेंट्रल न्यूक्लियस सराउंडेड बाय ग्रेन्युलर साइटोप्लाज्म। In the cytoplasm, there are small granules called as Meissel's granule. The cyton gives out two type of projection, a long projection called axon and a short projection called dendrites, single dendron. Now, तुमने सुना है sensory nerve fiber, right? ये जो dendrites है या dendrons है, these are the sensory nerve fiber. यही है sensory nerve fiber, afferent nerves. और ये जो axon है, ये है तुम्हारा motor nerve fiber, motor nerve fiber, sensory nerve fiber, motor nerve fiber. Motor nerve का छोटा unit जिसको बोलते हैं motor nerve fiber, sensory nerve का छोटा unit called as sensory nerve fiber. Okay? ये पूरे body को connect है. So just write this part. And let me know if you have any doubt. The myelin sheath jitna thick rehta hai utna fast impulse conduction hota hai. Impulse matlab message brain tak jana, okay, ya brain se aana. To ye copy hone ke baad batao, main aage aur sikha.
डन ना, चलो वेरी गुड। नाउ अभी हम लोग नर्व्स को वापस स्टडी करेंगे। नर्व्स को तो अगेन दो टाइप है नर्व्स, माइलिनेटेड मेड्यूलेटेड नर्व वन है, मेड्यूलेटेड या फिर माइलिनेटेड नर्व्स। दूसरा है नॉन मेड्यूलेटेड लेटेड या फिर नॉन माइलिनेटेड नर्व। सो मेड्यूलेटेड नर्व्स या माइलिनेटेड नर्व्स या नॉन मेड्यूलेटेड या नॉन माइलिनेटेड नर्व्स। अभी हमने स्टडी किया कि नर्व्स को प्रोटेक्टिव कवरिंग होता है, दैट इज कॉल्ड एज द एक्सॉन्स को कवरिंग होता है, वो कवरिंग का नाम क्या था, माइलिन शीथ, याद है अभी पढ़ा था हमने माइलिन शीथ, वो कंप्लीटली कवर नहीं करता है, उसको कैप है कॉल्ड एज नोड ऑफ रेनवियर। अगर माइलिन शीथ है तो मेड्यूलेटेड नर्व, अगर नहीं है तो नॉन मेड्यूलेटेड नर्व। द इम्पल्स इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जो ब्रेन से ट्रेवल होता है या ब्रेन की तरफ ट्रेवल होता है, अगर मेड्यूलेटेड नर्व है तो फास्ट ट्रेवल होता है, तो फास्ट ट्रेवल होता है। जितना ज्यादा थिक रहता है माइलिन शीथ उतना फास्ट इम्पल्स कंडक्शन, और मेल का माइलिन शीथ थिक होता है कंपेयर्ड विद फीमेल, इसके लिए मेल ऑलवेज थिंक फास्टर देन फीमेल, रिमेंबर मेल थिंक फास्टर देन फीमेल, व्हाई, बिकॉज ऑफ थिक माइलिन शीथ, और थिक माइलिन शीथ इज बिकॉज ऑफ हार्मोन टेस्टोस्टेरोन, बट फीमेल इज मोर इंटेलिजेंट देन मेल, व्हाई, बिकॉज द न्यूरॉन्स आर प्रेजेंट इन द ब्रेन इज मच मोर, अभी हम स्टडी करेंगे व्हाट आर न्यूरॉन्स, मच मोर, कोई भी चीज फास्ट डिसीजन लेना है वो चीज मेल को दे दो काम, और जो प्लानिंग करना है आगे का एकदम वो फीमेल को दे दो, कोई भी काम अगर करते हैं तो ऐसे ही होता है, तो सक्सेस इसी में आता है बच्चे। आई एम जस्ट टेलिंग यू हाउ द वर्क कैन बी डन मेडिकली, बट ऐसा नहीं है कि ऑल फीमेल विल थिंक स्लोअर, ऐसा कुछ भी नहीं है, exceptions are always there. And second thing, आजकल ऐसा नहीं है, the way we are studying, all these things doesn't matter at all. कोई भी कुछ भी कर सकते हैं, don't worry. So I think you got it. Okay, let's go ahead. अभी types of nerves तो हमने कितना nerves पे कर लिया ना, nerves पे काफी study कर लिया. Let us study further. Neurons. Types of neurons. Types of neuron. पहला है sensory neuron, जो dendron से information लेके आता है, dendron sensory nerve fiber जो body से brain में जाता है, तो brain को मिलता है message, पता था ना, body से brain में जाएगा message sensory neuron. दूसरा है association neuron, वो सेंसरी न्यूरॉन से मैसेज आता है एसोसिएशन न्यूरॉन को, वो बोलता है डिसाइड करता है, अरे इसका क्या मतलब हुआ, कोई बुला रहा है, कोई डांट रहा है, कोई मार रहा है, ठीक है। और फिर मोटर न्यूरॉन को वो बताता है एसोसिएशन न्यूरॉन कि तुमको करना क्या है, तो मोटर न्यूरॉन रिस्पॉन्स लेता है कि भाग, दैट इज रन, ठीक है, कोई मारने वाला है, रन, ठीक है, खुश हो जाओ, हैप्पी, बिकॉज कोई तुम्हारी तारीफ कर रहा है, हैप्पीनेस, ठीक है। ये सब चीज ऑल न्यूरॉन्स ब्रेन में जो होते हैं उसकी वजह से, डिड यू अंडरस्टैंड, नाउ जस्ट कॉपी दिस पार्ट, एनी डाउट विद दिस पार्ट, एनी डाउट स्टूडेंट्स, पीछे लोग किसी को कुछ डाउट है? नो सर।
No, sir. Okay, okay. Just copy this part. Once done, let me know. मैं आगे सिखाने चालू करूँ. Done, sir. Okay, अभी जस्ट शेयर कर रहा हूँ डॉक्यूमेंट ऑफ चैप्टर. अब कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चैप्टर का हम लोग शुरुआत कर रहे हैं टेक्स्ट बुक. ओके, थोड़ा बेसिक तो तुमको मिल गया, राइट? व्हाट इज द नीड फॉर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन इन मल्टीसेलुलर एनिमल्स, हाउ डू प्लांट्स कैरी आउट कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, है ना? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म. व्हाट आर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म? जिनका बॉडी इज मेड अप ऑफ सिंगल सेल, लाइक अमीबा, यूग्लिना, पैरामीशियम. ओके, ये यूनिसेलुलर है. सिंगल सेल सारे काम करते हैं. ओके, जैसे कि डाइजेशन, एक्सक्रीशन, वो सिंगल सेल ही है जो जीते. ऑर्गेनिज्म हैव अ सिंपल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द लाइफ प्रोसेस. हाउएवर, अ मल्टीसेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द बॉडी ऑर्गन सिस्टम रिक्वायर बोथ द कंट्रोल ओवर द लाइफ प्रोसेस एज वेल एज कोऑर्डिनेशन बिटवीन द सिस्टम टू मेंटेन द होमियोस्टेटिक of the organism. What is homeostasis? It is a balance. You can write down what is homeostasis. What is homeostasis? It is a balance. What is homeostasis? It is a balance. What balance? A maintenance of a constant internal environment as per the outer external surrounding. So body ka andar ka bahar kya chal raha hai uske hisab se andar maintain karna. Abhi simple main homeostasis tumko explain karta hu. तुमको ठंडी लग रहा है तो बॉडी क्या करेगा? शिवर करेगा, कांपेगा. तो क्या हुआ? वो ठंडी. तुमको गर्मी लग रहा है, ओके, यू फीलिंग हॉट, तो बॉडी क्या करेगा? स्वेट प्रोड्यूस करेगा. तुमने पानी ज्यादा पी लिया, बॉडी क्या करेगा? यूरिन ज्यादा प्रोड्यूस करेगा. बराबर है? तुमने पानी पिया नहीं तो यूरिन कम होगा. व्हाट इज दिस? तुमको प्यास लगेगा. ये क्या है? ये है होमियोस्टेटिक मैकेनिज्म. समझा? होमियोस्टेसिस मतलब plants and animals both show a control and coordination mechanism. Plant bhi dekho, they grow towards the sunlight, barabar respond to sunlight. Theek hai? In plant, this is done by sending chemical signals and bringing about various moments. Phototropic moment dekho, towards the light, chemotactic moment, hai na? Thigmotactic moment, etc. Now, what is a chemotactic moment? Responding to chemical. For example, कोई न्यूट्रिशन डाला तो उसको रिस्पॉन्ड करके एब्जॉर्ब कर लेना प्लांट का. या फिर समझो पोलन रेन्स, सेकेंड, ये तुम्हारा स्टिग्मा है, ये ऊपर वाला स्टिग्मा है, ये स्टाइल है. ओके, ये स्टाइल है, स्टिग्मा है, इसके ऊपर पोलन ग्रेन गिरा तो केमिकल सीक्रेट होता है. बरोबर, पोलन ट्यूब बनेगा, अंदर जाएगा, फर्टिलाइज होएगा. ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं कीमोटेक्टिक मोमेंट. कीमोटेक्टिक मोमेंट क्या होता है? कोई चीज को डिटेक्ट करना. अगर समझ लो प्लांट ही है, हम लोग प्लांट का ही एग्जाम्पल लेते हैं वापस से. वही ये तुम्हारा स्टाइल है, ये स्टिग्मा है और ये ओवरी है. समझो ये किसी और का पोलन ग्रेन आ गया, ये प्लांट का बिलोंग नहीं करता, हिबिस्कस में रोज का आ गया, तो इट विल यू नो डिटेक्ट वेदर ये अपना है कि पराया है, और वो थिग्मोटेक्टिक में उसको रिजेक्ट भी कर देता है. Now animals, especially the higher vertebrate, shows gradual coordination. What is a gradual? Slowly, step by step. Okay? Increase in the complexity of their control and coordination by giving electrical and chemical signals. In this chapter, now you will study about the development of nervous system in different animal group and in detail system in human being. अभी नर्वस सिस्टम का डेवलपमेंट कैसे होगा, मतलब हमारे बॉडी में या एनिमल की बॉडी में या जो भी है, इसका शुरुआत कैसे हुआ, इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ,
नाउ पोरीफेरा, व्हाट आर पोरीफेरा, याद आ रहा है? तो स्पॉन्जेस, उसको पोरीफेरेंस बोलते हैं, आर द मोस्ट प्रिमिटिव ऑफ एनिमल फाइला. हम लोगों में, ह्यूमन एनिमल्स में सबसे पहला अगर कोई प्रिमिटिव पुराना एनिमल है वो स्पॉन्ज है. स्पंज मालूम है ना, स्पंज. दे आर हैविंग सेल, क्या बोलते हैं ना, सेल एग्रीगेट प्लांट बॉडी इज मेड अप ऑफ सेल्स. ओके, स्पंज. इवन दो देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स इन द स्पॉन्जेस फॉर कैरिंग आउट डिफरेंट फंक्शन, अ प्रॉपर नर्वस सिस्टम इज लैकिंग. उसमें एक प्रॉपर नर्वस सिस्टम नहीं है. However, to bring about effective working of this body of these multicellular animals, should division of labor among the cells. हमारे body में division of labor है. जैसे कि heart एक काम करता है, kidney एक काम करता है, brain है ना, lungs एक काम करते हैं. But सबको coordinate करना और सब किधर क्या चल रहा है ये काम करना ये brain करता है. This leads to specialization of cells for the various activities like digestion, respiration, excretion, etc. Later in the higher animals phyla, different cells forms tissue organs systems which must work in coordination. हमारे body में tissues है, organ system है, जो आपस में coordinate करेंगे. जैसे कि आंखों ने देखा, हाथ ने pick किया food को, mouth में डाला, mouth ने chew किया, swallow किया, esophagus में गया, stomach में गया, स्टमक ने डाइजेशन चालू किया, एंड ये फिर कोऑर्डिनेटिंग, सब बरोबर कोऑर्डिनेट होता है परफेक्टली. ऐसा नहीं आंख ने आज देखा और हाथ ने कल पिकअप किया फूड को, ऐसा नहीं होता है ना. ये कोऑर्डिनेशन ब्रेन की वजह से. ऑल्सो द ऑर्गेनिजम्स मस्ट बी एबल टू रिस्पॉन्ड एंड कोऑर्डिनेट विद रिस्पेक्ट टू वेरियस स्टिमुलस एंड चेंजेस इन द एनवायरमेंट. इन लोअर एनिमल्स लाइक हाइड्रा एंड प्लैनेरिया द नर्वस सिस्टम अचीव दिस फंक्शन, व्हाइल द हायर In higher, more complex animals, it is done by two coordinating system. एक electrical nervous और दूसरा chemical. Chemical में discuss करूँगा. Okay? थोड़ा सा भी काम करो, इतना read करो तुम लोग अभी. कुछ difficulty है तो मुझे पूछो. हाँ. Sir, you are on mute. Yes, I'm mute. अच्छा. Do you have any difficulty till here? अभी तक कुछ difficulty है? हाँ? Nervous coordination पहले तक no ना? अच्छा. चलो. Nervous coordination in Hydra. पहले Hydra के diagram को देख लो अच्छे से. चलो 10-15 second के लिए diagram देख लो.
देख लिया? यस सर। नाउ डायग्राम में क्या दिख रहा है तुम लोगों को? एक हाइड्रा है, उसके टेंटेकल्स है, बरोबर है, ऊपर टेंटेकल्स है। देखो नर्व नेट लिखा है, कैन यू सी दिस? नर्व नेट, नर्व नेट। यस यस। नर्व जो है, नेट, नेट मतलब एक जाल उसके तरह है पूरे बॉडी में। दिस इज द मोस्ट प्रिमिटिव टाइप ऑफ नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम का शुरुआत ऐसी हुआ। ओके, ठीक है, नर्वस सिस्टम का शुरुआत ऐसी हुआ, नर्व नेट, और सबसे पहले चालू हुआ। और ये हाइड्रा को बरोबर पता चलता है टच से कि कोई फॉरेन बॉडी आ गया है या कोई फूड है। ओके, ओके, नाउ हाइड्रा इज अ निडारियन। निडारियन मतलब क्या? निडारियन, दे हैव अ स्टिंग, बोलते ना नीडोब्लास्ट, इनके जो सेल्स है उसमें नीडोसिस्ट होता है, केमिकल जो सामने वाले को ऐसा मारता है ना टेंटिकल से या समथिंग, तो वो पैरालाइज हो जाता है। सो इट इज टू कैप्चर द प्रे। प्रे क्या होता है, प्रीडेटर क्या होता है? प्रे और प्रीडेटर, टाइगर इज अ प्रीडेटर। प्रीडेटर, यस, टाइगर इज अ प्रीडेटर। एंड प्रे कौन हो जाएगा? एन एनिमल, जिसको वो खाता है, गोट हो गया, डॉग हो गया, एनिमल। ओके, हाइड्रा इज अ निडेरियन, शोज डिफ्यूज्ड नर्वस सिस्टम। डिफ्यूज्ड मतलब पूरी तरह से फैला हुआ, विच इज द मोस्ट प्रिमिटिव नर्वस सिस्टम, बहुत ही पुराने टाइप का नर्वस सिस्टम है। प्रिमिटिव मतलब ओल्ड, ठीक है, प्रिमिटिव का मतलब क्या होता है? ओल्ड। Now, why I'm reading? जब तुम पढ़ने जाते हो ना तो तुम लोगों को वर्ड्स डिफिकल्टी आती है, तो वो नहीं आना चाहिए इसके लिए। ओके, द निडारियंस आर दस द फर्स्ट एनिमल शोइंग द ट्रू सिंपल नर्वस सिस्टम। इट कंसिस्ट ऑफ द सेंसरी सेल्स, यू नो सेंसरी, महसूस करने वाला, किसी ने उसको छुआ तो उसको पता चल जाता है, हाँ, इट कैन फील। तो सेंसरी देखा जाए तो कितने टाइप के सेंसेस होते हैं? आईज विजन, ईयर्स हियरिंग, टंग टेस्ट, नोज स्मेल, और बॉडी स्किन टच। तो पांच सेंसेस हैं। ओके, द निडारियंस आर द फर्स्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स शोइंग ट्रू सिंपल सिस्टम, नर्वस सिस्टम कंसिस्ट ऑफ सेंसरी सेल्स एंड नर्व सेल्स और न्यूरॉन्स अलोंग विद देयर फाइबर्स। द नर्व आर स्कैटर्ड, स्कैटर्ड मतलब फैल के पूरा, ठीक है, आउट और डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू आउट द बॉडी एंड इंटरकनेक्टेड टू ईच अदर बाय सिनेप्सिस। सिनेप्सिस मालूम है? व्हाट इज सिनेप्सिस? इट इज अ जंक्शन बिटवीन द टू न्यूरॉन, दो न्यूरॉन के बीच का गैप। व्हाट इज अ सिनेप्स? ये एक न्यूरॉन है, हाँ, ये एक और न्यूरॉन है, ये दो न्यूरॉन का गैप है, इसको बोलते हैं हम सिनेप्स। सिनेप्स, ये सिनेप्स वर्ड तुमको सेल डिवीजन चैप्टर में भी मिलेगा। सेल डिवीजन में, क्रोमोसोम में, अगर एनसीईआरटी बुक यूज कर रहे हैं ना हम लोग, तो उधर मिलेगा, एनसीईआरटी में, वहां पे दिया है उसमें। ओके, क्रोमोसोम्स के बारे में। तो लेट्स स्टडी बिटवीन द फाइबर्स फ्रॉम नर्व नेट। देयर आर टू टाइप्स ऑफ नर्व नेट्स, बोथ इन मेसोग्लिया, वन कनेक्टेड टुवर्ड्स द एपिडर्मिस। व्हाट इज मेसोग्लिया? ये मेसोग्लिया क्या होता है मैं बताता हूं। जर्म लेयर्स क्या होता है वो मेसोग्लिया समझने के लिए जर्म लेयर समझना है। क्या होता है मेल और फीमेल गैमेट? ये मेल गैमेट स्पर्म है और ये ओवम है। जब फ्यूजन होता है तो क्या बनता है? जायगोट, डिप्लॉइड। ये जायगोट आगे जाके तीन लेयर बनाएगा, आउटर, मिडिल और इनर। आउटर लेयर को हम बोलते हैं एक्टोडर्म, बड़ा रहेगा, मिडल लेयर मीजोडर्म और इनर लेयर एंडोडर्म। अगर तीनों के तीनों
प्रेजेंटेड, हम बोलते हैं उसको ट्रिप्लोब्लास्टिक, पढ़ा है तुम लोगों ने चैप्टर नंबर 4-11 ट्रिप्लोब्लास्टिक। चलो नहीं पढ़ा है तो अभी बता दिया मैंने, तीनों जर्म लेयर है तो उसको ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। अगर तीन नहीं है, दो ही है, मतलब एक्टोडर्म है बाहर का और अंदर का एंडोडर्म है। मीजोडर्म जो है उसके जगह पे नाम रहेगा मीजोग्लिया, समझे? मीजोग्लिया मतलब मिडिल लेयर इज डेड नॉन लिविंग, उसको नाम दिया है मीजोग्लिया। ठीक है, तो दो नर्व नेट है, बोथ इन द मीजोग्लिया, वन नेट कनेक्टेड टुवर्ड्स द एपिडर्मिस एंड सेकंड कनेक्टेड टू द गैस्ट्रोडर्मिस। एपिडर्मिस मतलब स्किन के ऊपर आउटर लेयर ऑफ द स्किन बॉडी, गैस्ट्रोडर्मिस मतलब अंदर उसके ऑर्गन्स जो है स्टमक एंड इंटेस्टाइन। दीज आर सेंसरी सेल्स स्कैटर्ड इन द वन सेकंड बॉडी वॉल एंड टेंटेकल्स। बॉडी वॉल मतलब बॉडी के सरफेस में और टेंटेकल्स, बट द सेंस ऑर्गन्स आर लैकिंग, सेंस ऑर्गन्स नहीं है उसके पास। न्यूरॉन्स हैव फाइबर्स बट देयर आर नो सेंसरी एंड मोटर नर्व। अभी हम लोगों ने स्टडी किया सेंसरी नर्व मोटर नर्व, समझ में आया? Why basic we study so that while studying we will not face difficulty. So lacking sensory and motor nerves, the nerve impulse shows no polarity or direction. Iska nerve impulse ka koi particular direction nahi, polarity matlab pertaining to direction. Thus in Hydra the activation of sensory cells can happen at any point. तो सेंसरी सेल्स का एक्टिवेशन किधर भी हो सकता है, ये भी हाइड्रा है तो इसका एक्टिवेशन किधर भी हो सकता है, इधर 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 किधर भी एक्टिवेट हो सकता है। ओके, उसका मीनिंग है एक्टिवेशन एट एनी पॉइंट। ठीक है, दस ब्रिंगिंग अबाउट मूवमेंट्स ऑफ द बॉडी और टेंटेकल्स, एग्जाम्पल कैचिंग अ प्रे। अच्छा, फ्रॉम दिस इम्पल्स कैन बी कैरिड आउट थ्रू आउट द बॉडी, इम्पल्स पूरे बॉडी में स्प्रेड हो सकता है, ब्रिंगिंग अबाउट मूवमेंट और बॉडी और टेंटेकल्स। कैचिंग ऑफ प्रे ड्यूरिंग फीडिंग, यू नो व्हाट इज अ प्रे, ओके, प्रेडेटर एंड प्रे। द डिफ्यूज टाइप ऑफ नर्वस सिस्टम इज द फर्स्ट लैंडमार्क इन द नर्वस सिस्टम, इट इज सीन इन द टीनोपोरा। टीनोपोरा मालूम है? हाँ, टीनोपोरा मतलब पहला है पोरिफेरेंस, सेकंड है हाइड्रा दैट इज निडारियन, तीसरा आता है टीनोपोरा। ठीक है, और टीनोपोरा में भी रहता है एन एंटेरिक सिस्टम और गट वॉल ऑफ हायर एनिमल्स इंक्लूडिंग मैन। तुम लोग थोड़ा नर्वस सिस्टम ऑफ हाइड्रा पढ़ो, अभी हो गया तो बोलो, मैं म्यूट रखता हूं अपने आप को, हो गया तो बोलो, मैं पेज चेंज कर लूंगा, कुछ डिफिकल्टी है तो पूछू। डन सर। व्हाट हैपेंड बेटा? जस्ट रीड अप, 9.1 तक कंप्लीट हो जाएगा, 9.2 आई विल स्टार्ट नाउ अगेन।
Done, sir. Okay. Now 9.2. The nervous system in plain area. ये diagram को देख लो. Diagram को अच्छे से देख लो. कैसा है? Eye spot दिया है. देखो brain लिखा है. देखो nerve cords लिखा है. Then transverse nerves लिखा है. देख लो diagram को. एक 10-15 second देख लेंगे तो कोई नुकसान नहीं है. अच्छे से देख लो. याद करने की कोशिश करो. कैसा गया है वो देखो. ओके. नाउ यहां पे लिखा है, एक सेकेंड. यहां पे लिखा है VNC, दैट इज वेंट्रल नर्व कॉर्ड. क्या होता है वेंट्रल नर्व कॉर्ड? वो पढ़ना है अपने को. अगर देखेंगे प्लेन एरिया में, नर्वस सिस्टम में, उसका ये जो ब्रेन है और आई स्पॉट है उसके अराउंड है, ये दो पार्ट में डिवाइड हुआ. एक आगे जाता है नर्व्स और एक पीछे जाता है बॉडी के. जो आगे की तरफ वेंट्रल नर्व सिस्टम, क्योंकि ये इसमें आता है, इन लोगों में वेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, हम लोग में डॉर्सल होता है नर्व कॉर्ड, इनमें वेंट्रल नर्व कॉर्ड. ओके. हम लोग में डॉर्सल पीछे रहता है ना, पीछे रहता है ना नर्वस सिस्टम. स्पाइनल कॉर्ड पीछे होता है ना, इन लोगों में आगे होता है. कॉकरोच में भी आगे होता है. जितने भी नॉन कॉर्डेट्स हैं उनका आगे होता है. अगर है प्लेनेरी इज अ प्लेटफॉर्म. नाम सुना है ना तुमने प्लेटफॉर्म? प्लेटी एलिमेंट इसमें आता था. तो फोर्थ तक इज अ प्लेटी एलिमेंटिस में आता है, बिलोंगिंग टू प्लेटी एलिमेंटिस. इट इज द मोस्ट प्रिमिटिव एनिमल विद द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. बड़ी बात है, यहां से सेंट्रल नर्वस सिस्टम चालू हुआ था. लोकेटेड ऑन द वेंट्रल साइड ऑफ द बॉडी, बॉडी के सामने आगे रहता है. इट कंसिस्ट ऑफ द मास ऑफ सेरिब्रम, सिंपली गैंग्लियम. सेरिब्रम मतलब मालूम है हमारे ब्रेन का पार्ट है, वैसा इसके इस पार्ट को हम लोगों ने सेरिब्रल बोला है. एसिपेलिक गैंग्लियन अपीयरिंग लाइक एन इनवर्टेड यू. इनवर्टेड यू देखो. ओके. इनवर्टेड यू ऐसा है ना कुछ, हेंस इट इज कॉल्ड एज इनवर्टेड यू. देखो. ओके. यू शेप ब्रेन. Now, these lie in the anterior or head region. ये आगे है, ये head region में होता है. From each ganglia arise the 9 branches towards the outside. यहां से जो एक ganglia है, यहां से 9 branch निकलेगा. ठीक है? कितने branches निकलते हैं? 9. Ventrally, from below the ganglia arise a pair of ventral nerve cord. आगे की तरफ ऐसा ventral nerve cord निकलेगा. ठीक है? जोड़ी में वेंट्रल नर्व कॉर्ड आगे की तरफ VNC. दीज आर इंटरकनेक्टेड विद ईच अदर बाय ट्रांसवर्स ट्रांसफर नर्व और कमीशन. देखो सीडी जैसा है ना, है ना सीडी जैसा है ना. देखो ना ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड उसको बोला गया है. ओके. फिर बाद में क्या दिए हैं? द पेरिफेरल. अच्छा, एक ऐसा सीडी जैसा दिखेगा, लैडर लाइक. The peripheral plexus arises from ventrally. The PNS. What is PNS? What is PNS? One second. What is PNS? Peripheral nervous system. PNS क्या होता है? Peripheral nervous system. What is PNS? Peripheral nervous system. हो गया लिख के? Yes.
इट इंक्लूड सेंसरी सेल्स अरेंज इन द लेटरल पार्ट्स ऑफ द बॉडी. इसके बॉडी में भी सेंसरी सेल्स है, साइड में है अरेंज, लेटरल मतलब साइड में. अ पेयर ऑफ फोटो सेंसरी ऑर्गन. व्हाट इज फोटो सेंसरी? फोटोन मतलब लाइट, तो जो लाइट को महसूस कर सकता है आंख, है ना हमारा, है ना, इनमें भी होता है आंख. ओके, फोटोसेंसरी ऑर्गन कॉल्ड आईज आर लोकेटेड ऑन डोर्सल साइड ऑफ द बॉडी. हमारे बॉडी के आगे की तरफ आंख है कि पीछे है? आगे है, इनका बॉडी के पीछे की तरफ. ओके, ऑल्सो देयर इज अ सिंगल सेंसरी सेल स्कैटर्ड इन द बॉडी. एक ही टाइप के सेंसरी सेल्स है उसके पूरे बदन में फैल के स्कैटर्ड हो गए. In the above examples of Hydra and Planaria and earlier studied examples of cockroach and human, ये पहले की बात कर रहे थे, तुमने 10th में पढ़ा है human और cockroach तुमने 11th में पढ़ा है. We have seen gradual evolution. Gradual evolution मतलब क्या? धीरे धीरे evolve हो रहा है, evolution हो रहा है नर्वस. एक एनिमल में थोड़ा एडवांस था, दूसरे एनिमल में थोड़ा और, तीसरे में थोड़ा और, ऐसा करते करते डेवलपमेंट हुआ. There is a high level of specialization in the formation of neuron as electrically signaling cells and also in the entire system gradually form a diffuse neural system. धीरे धीरे diffuse मतलब फैलने वाला neural system बना अपने आप हमारे body में. ठीक है, system to a centralized nervous system. The expansion into properly organized system involving the brain. Its gradual expansion, धीरे धीरे properly brain develop हुआ, neuron, nervous system, बाकी सब चीज develop हुआ. Okay, this leads to centralization of various sense organs, जिसके वजह से अलग अलग sense organ centralized, मतलब एक ही control develop होने लग गया for all sense organs. ठीक है, internal environment that is with the external environment, जिसके वजह से brain हमारे बॉडी के बाहर, हमारा शरीर के बाहर जो भी चल रहा है, जैसे एयर है, वाटर है, सॉइल है, जो भी नॉन लिविंग लिविंग चीज है हमारे अराउंड, उधर क्या चल रहा है, हमारे बॉडी के अंदर क्या चल रहा है, ये ब्रेन को पता रहता है. तो वो बरोबर बोला है ना, असिस्टिंग, इधर लिखा है देखो ना, ग्रेजुअल. ओके, साइज बड़ा, फंक्शन बड़ा, सेंट्रलाइजेशन हुआ, सेंस ऑर्गन अकॉर्डिंग टू द इंटरनल एनवायरमेंट एंड एक्सटर्नल एनवायरमेंट. There is an, also there is a evolution of complex networking, efficient transmit signals one part of the organ body to another part. एक बार ये planaria का पढ़ लो, nervous system अच्छे से हो गया तो बोलो मुझे. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी न्यूरल टिश्यू.
अच्छा एक्टिविटी देख लो, नोट द चेंजेस टेकिंग प्लेस इन द इंटरनल एनवायरनमेंट ऑफ द बॉडी व्हेन द पर्सन गोज फ्रॉम रेस्ट स्टेट एंड टू स्टेट ऑफ फिजिकल एक्टिविटी। जैसे कि अभी मैं सोया हूँ, अभी एक्सरसाइज करने जा रहा हूँ, तो रेस्ट स्टेट से किधर गया? एक्सरसाइज करने। न्यूरल टिश्यू, टिश्यू ऑफ द ब्रेन, हमारा नर्वस सिस्टम की टिश्यू को न्यूरल टिश्यू बोलते हैं। द न्यूरल टिश्यू कंसिस्ट ऑफ प्राइमरीली ऑफ टू टाइप्स, दो टाइप का होता है, द न्यूरोग्लियल सेल्स और द ग्लियल सेल्स। व्हाइल द नर्व्स, व्हाइल अ नर्व इज अ बंडल ऑफ एक्सॉन्स, मैंने बताया था, अ नर्व इज मेड अप ऑफ नर्व फाइबर, नर्व फाइबर में दो होते हैं एक्सॉन्स एंड डेंड्राइट्स, इधर बताया एक्सॉन्स। आउटसाइड द सीएनएस, व्हाइल इनसाइड द सीएनएस इज बंडल ऑफ सिम वर्ड कॉल्ड एज ट्रैक, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बाहर हम नर्व्स बोलते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एक्सॉन के बंडल को हम ट्रैक बोलते हैं या डेंड्राइट के बंडल को हम ट्रैक बोलते हैं। ओके, ये नर्व है करेक्ट, इसके अंदर क्या है, बंडल ऑफ नर्व फाइबर्स है, वो एक्सॉन है या डेंड्रॉन है कुछ भी है, ये हमारे बॉडी के सेंट्रल नर्वस सिस्टम मतलब ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के बाहर, इसका नाम है नर्व। यही चीज अगर हमारे ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड के अंदर है यही चीज नर्व, तो हम इसका नाम बन जाएगा ट्रैक्ट। ये उस सेंटेंस का मीनिंग था, ठीक है। इनसाइड द सीएनएस द सेम वर्ड ट्रैक्ट इज यूज्ड। The nerves may be sensory or motor or mixed type. ये मैंने discuss किया है पहले, तीन type के होते हैं sensory, motor and mixed. ठीक है? The nerves may be sensory, motor or mixed type, having both sensory and motor nerve fibers. All these, along with the nervous system organ, make up the nervous system of higher animals and bring about coordination and control of various activities of the body. This is done through the receptors, which bring in sensory inputs. Sensory मतलब sensation. Receptors बोलना भूल गया मैं तुम लोगों को. What is a receptor? हमारे skin में, हमारे हर एक organ में receptors होते हैं. क्या होता है receptor? समझो एक cell ले लिया. Cell के surface में भी छोटे-छोटे receptors होते हैं. Receptor क्या करता है? It receive impulse. इंपल्स, फॉर एग्जाम्पल किसी ने तुमको छुआ, टच किया, है ना, बॉडी है, क्या है ये बॉडी है, किसी ने क्या किया, टच किया, इधर टच किया, तो रिसेप्टर पहले इंफॉर्मेशन लेता है और लेके नर्व फाइबर, सेंसरी नर्व फाइबर को देता है और मैसेज आता है ब्रेन को। ओके, yes, okay, so all these along the nervous makes up the nervous system of higher animals, bring about coordination and controls of various activities in our body. This is done through receptor, which bring about sensory impulse towards the CNS, central nervous system. The processing is carried out in the CNS and then through motor nerve rahega, yes, from motor command the response is sent out, response bar aata hai. The nerves arising from the cytosol of the CNS travel throughout the body, transmitting the nerve impulse, okay, to and from the CNS. Okay, so ek bar zara go through ho jao ye.
डन सर। Done. Done. Now, ये type of neuroglial cells देख लो, जो neuron का काम नहीं होता है, ठीक है ना? But इसका काम है और supporting. ये छह type है, देखो. नाम अच्छे से देख लो, diagram अच्छे से देख लो. Ependymal cells. देखो कैसे दिखता है. इसका न्यूक्लियस है अंदर, ओलिगोडेंड्रोसाइट, देखो पूरा येलो पैटी दिखता है पूरा. सैटेलाइट सेल्स, एस्ट्रोसाइट्स, स्टारशिप दिखता है पूरा. एस्ट्रो मतलब स्टार होता है. माइक्रोग्लिया, स्वान सेल्स, ये नाम याद करने की कोशिश करो अभी. Try to learn the six names. Ependymal, oligodendrocyte, satellite, देखो कैसे याद रखोगे. छह का छह नेम, ऑलवेज रिमेम्बर. सैमसंग सुना है, सैमसंग ही याद रखो. एस फॉर श्वान सेल्स, ए फॉर एस्ट्रोसाइट्स, एम फॉर माइक्रोग्लिया, एस फॉर अगेन सैटेलाइट, O for oligodendrocytes and E for ependymal cells. Yaad rakh lo ye word SAMHSA. Okay. Curiosity box, find out about the nervous system in earthworm. Earthworm, तुम लोगों को NCERT book में मिलेगा. Nervous system of earthworm. Okay. फिर क्या दिया है? How many neurons are present in the human body? हमारे brain में कितनी neurons हैं? ये पता लगाओ. Normally, what percentage of cranial capacity is used by an average human? क्या परसेंटेज है क्रैनियल कैपेसिटी का ये यूज करते हम लोग. व्हाट इज द रेशियो बिटवीन द न्यूरॉन्स एंड न्यूरोग्लिया, न्यूरोग्लिया और न्यूरॉन में कितना रेशियो है. द न्यूरॉन और द नर्व सेल्स, दीज आर द स्ट्रक्चरल फंक्शन एंड यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम. यू मे रिकॉल द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन स्टडीड इन अर्लियर क्लास. ईच मल्टीपोलर न्यूरॉन हैज थ्री पार्ट, साइटॉन दैट इज द सेल बॉडी, डेंड्रॉन एंड एक्सॉन. ये हम लोगों ने कर दी है, वी आर जस्ट रीडिंग इट. ओके, स्टार्टिंग में मैंने ड्राइंग करके एक्सप्लेन किया था. द साइटॉन हैज अ डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस विद अ न्यूक्लियोलस. ऑफ कोर्स न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियोलस भी होगा और साइटोप्लाज्म भी होगा, न्यूक्लियोप्लाज्म भी होगा. बट यहाँ पे जो साइटोप्लाज्म है वो न्यूरोन का है तो उसको न्यूरोप्लाज्म बोलते हैं. क्या बोलते हैं? न्यूरोप्लाज्म. इट इज इन द न्यूरोन द न्यूरोप्लाज्म. A clear film of cytoplasm surrounding the nucleus called as, and there are neurofibrils, nasal granules, and organelles
निजुल ग्रैन्यूल्स क्या है? अभी निजुल ग्रैन्यूल्स हम लोगों ने पढ़ा था, वो राइबो प्रोटीन है, मेड अप ऑफ आरएनए एंड प्रोटीन, ठीक है? निजुल ग्रैन्यूल्स एंड द अदर ऑर्गेनल्स, निजुल ग्रैन्यूल्स आर राइबो प्रोटीन कंपोनेंट, प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इन सिंथेसिस ऑफ एंजाइम रिक्वायर्ड फॉर फॉर्मेशन ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर. व्हाट इज अ न्यूरोट्रांसमीटर? व्हाट इज अ न्यूरोट्रांसमीटर? जो नर्व इंपल्स को ट्रांसमिट करता है. द न्यूरोफाइब्रिल्स प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इन नर्व ट्रांसमिशन. इंपल्स डेंड्रॉन्स आर मेनी कॉर्टिकल प्रोसेसेस अराइजिंग फ्रॉम द साइटोन. दीज आर हाईली ब्रांच्ड टू फाइंड डेंड्राइट्स. ये हम लोगों ने स्टडी किया है डेंड्रॉन के छोटे छोटे ब्रांचेस है जिसको बोलते हैं डेंड्राइट्स. ओके, दे मे बी कॉनिकल प्रोसेस अराइजिंग फ्रॉम द साइटोन. अगर तुमको याद है हम लोगों ने स्टडी किया था स्टार शेप डेंड्राइट्स, राइट? यहाँ पे देख लो कॉनिकल प्रोसेस बनता है, राइट? ये इसकी बात कर रहे थे, मे बी कॉनिकल. ओके, अराइजिंग फाइन डेंड्राइट्स. इधर से देखो बारीक थ्रेड लाइक डेंड्राइट्स निकल. Nasal granules and neurofibrils both are seen at the base of the dendron. They transmit message towards the cyton. Cyton ke taraf message dete wo. Matlab sensory nerve fiber towards the cyton. Dekho ye dendrite hai na, body se brain ke taraf leke jate hai message. Theek hai? Dekh lo diagram ko acche se. फिर दिया है एक्सॉन इज अ सिंगल लॉन्ग यूजुअली अनब्रांच प्रोसेस अराइजिंग फ्रॉम द साइटोन एट द एक्सॉन हिलॉक. अब ये एक्सॉन की बात कर रहे हैं जो हम लोगों ने स्टडी किया है. वो लंबा होता है, सिंगल होता है, लॉन्ग होता है ना? इट कंसिस्ट ऑफ बंडल्स ऑफ न्यूरोफाइब्रिल्स, निजल्स ग्रैन्यूल्स आर एब्सेंट. टर्मिनली एक्सॉन गिव्स आउट अ टेल ऑफ डेंड्राइट. ये जो लास्ट पार्ट ऑफ एक्सॉन है, वन सेकेंड, ये एक्सॉन था ना ऐसा, इसका जो लास्ट पार्ट है ये जो हमने बनाया था इसको बोलते हैं टेलोडेंड्राइट्स, ठीक है? द एक्सॉन कैरी आउट मैसेज फ्रॉम साइटोन अवे फ्रॉम द साइटोन. मतलब ब्रेन से मैसेज बॉडी की तरफ लेके जाते हैं मोटर न्यूरॉन. हम लोगों ने स्टडी किया ही ऑलरेडी. द टर्मिनल ब्रांच अटैच टू द ग्लैंड स्किन और टेलोडेंड्राइट्स ऑफ अनदर न्यूरॉन. द इंटरकनेक्शन बिटवीन द टू न्यूरॉन और सिनेप्स इज कॉल्ड एज सिनेप्स. ये जरा एक बार पढ़ लो. नेक्स्ट हम बाद में करेंगे, पहले ये पढ़ लो अच्छे से, गो थ्रू हो जाएगा. हो गया तो बोलो मुझे. हाँ
Okay, done. I hope. I hope you understood my lecture today. Yes, sir. Okay. Tomorrow 9 a.m. I suppose. Yes. Is it informed to you tomorrow 9 a.m. morning? Bye, everyone. Thank you, sir. Bye, sir. Yes. Bye, Vita.